हींग का उपयोग हम लोग अपने किचन में दाल सब्जी को छौंकने के काम में लेते हैं। और हींग जो होती है एक गुणकारी औषधि होती है जो कि बहुत ज्यादा हल्की होती है, गर्म होती है और पाचक होती है। यदि बच्चों में काली खांसी की समस्या है तो हींग का लेप बनाकर सीने पर लगाने से खांसी में आराम मिलता है। और यदि बच्चों में पेट दर्द या गैस की समस्या है तो इसका थोड़ा सा लेप नाभि पर करने से उससे बच्चों को राहत मिलती है। ऐसी अच्छी जानकारी के लिए आप मुझे फॉलो करें और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। धन्यवाद।